दोस्तों आज हम करेंगे आपके लिए गेमिंग एंड एडिटिंग पीसी बिल्ड। इसमें लगाया है हमने Intel i5 14500 प्रोसेसर गेमिंग के लिए मिलेगा। आपको Nvidia RTX 4060 जो सभी गेम्स को अल्ट्रा सेटिंग पर मक्खन की तरह चला देगा और साथ में मिलेगा आपको B760M DS3H X Wi-Fi ब्लूटूथ मदरबोर्ड और 16GB डेल्टा T-Force की रैम और 1TB GN4 NVMe SSD और 650 वॉट ब्रॉन्ज सर्टिफाइड पावर सप्लाई 360 मिलियम वाइट कूलर और 7 फैन ARGB कैबिनेट। तो आज ही अविका रिटेल्स पर अपना पीसी बिल्ड करें और फॉलो जरूर कर लेना।